हेलो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेक मी बोल्ड हॉट एयर ब्रश पर आई है। इसमें पहले हम थोड़ा हीट से प्रोटेक्ट करने के लिए स्प्रे करेंगे। तो गाइस बाहर आ गई थी धूप, लुक एट दिस गाइस, कितना गुस्सा नहीं, पेड प्रमोशन नहीं है, ये मैंने खुद बाय किया है मेरे पैसों से। तो आप लोग भी इसको बाय कर सकते हैं, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। आई लव इट, आई रियली लव, बहुत बहुत अच्छा, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। बाय बाय।